क्षाध्यापक असतील त्याचे काही काय कर्मचारी आहेत त्यांना सस्पेंड त्या ठिकाणी केलेलं आहे ज्या पोलिसांनी दिरंगाई केली त्यांच्यावरही कारवाई होणार आहे एसआयटीची नेमणूक गृहमंत्र्यांनी या ठिकाणी केलेली आहे मुख्यमंत्री महोदय स्वतः लक्ष घालत आहेत आणि मला असं वाटतं की आता खूप तास पाच सहा ता तास झालेत आता शेवटी रेल्वेने येणारे जाणारे लाखो लोक इकडनं तिकडनं आहेत त्यांची आपण काळजी घेतली पाहिजे पालकांनी आरोप केलेले केलेल्या पोलिसांनी गुन्हा दाखल करण्यासाठी दहा तास लावले त्यामुळे हा सगळा उद्रेक या ठिकाणी निर्माण झालेला आता हा चौकशीचा भाग आहे निश्चित त्या संदर्भामध्ये गृहमंत्र्यांनी सांगितलं की आपण एसआयटी नेमू नेमलेली आहे तैयार चौकशी के लिए जाइल जे जे दोषी असली तो ना एक काला ही यात्री कहीं छोड़ना जाना रहता है कड़क कार्रवाई हुई हिंदी में एक बार ब्रीफ की अभी क्या सिचुएशन है सुबह से रेलवे ठप है प्रदर्शनकारियों की मांग है कि आरोपी को फांसी होनी चाहिए क्या निर्णय दिए गए प्रशासन पांच छह घंटे से ये आंदोलन चल रहा है या रेलवे ट्रैक पे सब लोग बैठे हुए हैं जायज है क्योंकि घटना ऐसी है कि उसका कोई समर्थन नहीं करेगा वो शर्मनाक घटना हुई है लेकिन पाँच छः घंटे से अभी आंदोलन चल रहा है रेलवे जैसे तो हमारी मुंबई की लाइफलाइन है हजारों लाखों लोग इधर से आने जाने वाले हैं डॉक्टर्स है पेशेंट्स हैं उनकी भी हालत बहुत खराब हो रही है मुझे ऐसा लगता है कि अभी गवर्नमेंट की तरफ से सीएम साहब ने कहा है डीसीएम साहब ने कहा है देवेंद्र जी ने कहा है शिंदे साहब ने कहा है अजीदादा ने कहा है कि इसके ऊपर एसआईटी रखी गई है इंक्वायरी होगी फास्ट ट्रैक में भी यह लिया जाएगा इसमें जो भी अच्छे से अच्छे बड़े वकील है सरकारी वकील उनकी नियुक्ति कर दी गई है मुझे ऐसे लगता है कि शासन की भूमिका यही है कि ये जल्द से जल्द इसका निकाल लगे इसके जो आरोपी है उसको सजा हो ये हमारा भी कहना है जो लोगों का कहना है लेकिन सवाल एक शुरुआत में जब तेरह तारीख को घटना हुई तब से शुरुआत में लापरवाही बरती गई जैसे एक बात सामने आ रही बारह घंटे तक पीड़ित के परिवार को बैठा के रखा गया स्कूल प्रशासन इस पूरे मामले में ये भी ये भी, भी ये भी आरोप हो रहा है पुलिस प्रशासन के ऊपर और इसकी भी जाँच की जाएगी इसी के लिए देवेंद्र जी ने मुख्यमंत्री जी ने इसके ऊपर एस रखी है एस आई आई के तहत तुरंत इसकी इंक्वायरी होगी चौकसी होगी और इसमें जो भी दोषी है जिन्होंने भी इसमें देरी की है या कोई लापरवाही वह बरताई है उसके ऊपर सख्त सख्त सक कार्रवाई की जाएगी उनके खिलाफ क्या कार्रवाई <coughs> क्यूँकी नाराजगी स्कूल मैनेजमेंट को लेकर उनका एडमिनिस्ट्रेशन छुपाने में लगा हुआ था पुलिस पर भी वही दबाव बना रहा बिल्कुल जो जो भी इसमें दोषी होगा किसी को बख्शा नहीं जाएगा सबको सजा होगी क्योंकि यह घटना इतनी शर्मनाक है घटना इतनी शर्मनाक है इतनी गलत है किसका समर्थन कोई किसी को पीछे छुपाने का कोई सवाल ही नहीं आता उनपे क्या कार्रवाई उनपे कोई कार्रवाई का सवाल नहीं आता है लेकिन मेरी सबसे विनती है रिक्वेस्ट है की पाँच छह घंटे हो गए हैं आपने अभी एक आंदोलन खत्म करना चाहिए क्योंकि तो आपकी जो जो भी मांग थी वो सरकार ने सब पूरी कर दी है सरकार भी इसके बारे में बहुत गंभीर है आप मिलेंगे से मैं जाके मिलता हूँ बात करता हूँ उनको रिक्वेस्ट करूंगा शासन की तरफ से मैं पूरी रिक्वेस्ट उनसे कहूंगा हाथ जोड़ के हम रिक्वेस्ट करेंगे भाई आपका जो कहना वो हमारा कहना है आंदोलन खेडकी बहिणी मला वाटतं लाडकी बहीण वगैरे या गोष्टी इथे बोलून म्हणजे याला राजकीय स्वरूप देऊ नका हा विषय खूप गंभीर आहे आणि मग काही लोक जर असं करत असतील की आम्ही इथे काहीतरी वेगळा वळण या गोष्टीला देऊ तर ते कृपा करून करू नका लोकांच्या भावना समजून घ्या लोकांच्या भावना या बाबतीमध्ये अतिशय तीव्र आहे शासनही त्या बाबतीमध्ये अतिशय गंभीर आहे पण उगाच काहीतरी पोस्टर बॅनर आणून इथे राजकीय स्वरूप या गोष्टीला देऊ नका वेगळं वळण लावू नका वही कहता की भाई इसमें कोई आप इस विषय या विषय बहुत गंभीर है बहुत सीरियस विषय है इसको राजनीति इसको इसमें कोई राजनीति लाने की जरूरत नहीं मुझे ऐसे लगता है और ना ही आप मेरी सबसे विनती है सभी राजकीय दल जो है उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि इसमें कोई राजनीति मत लाइए आप आंदोलन संतप्त झालेत महिलांच्या सुरक्षेच्या मुद्द्यावर आपण बोलू बाजू <silence> समजूत <silence> তো বন্ধুরা আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আপনারা আপনাদের বন্ধুরা اوھا مانني آهي